हेलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं कोल्ड ट्रीट फोर्ट सिरप के बारे में। यदि इसके फायदों के बारे में बात करें तो यदि आपके बच्चे को जुकाम, सर्दी, खांसी जो ना तेजी मात्रा में देखने को मिले, साथ ही साथ उसको जो ना नजले की शिकायत है, गले में अजीब सा महसूस होता है, तो इस कंडीशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें तो नॉर्मली 5 ml की डोज दी जाती है। फिर भी बच्चे को डोज जो ना बच्चे के वजन, कद, काठी, आयु के अनुसार कैलकुलेट की जाती है। तो जब भी आप इस सिरप को देते हैं तो डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह का जरूर इस्तेमाल करें। कई बार जो ना इस सिरप को ज्यादा लेने से आपके बच्चे का जो ना गला सूखा सूखा हो सकता है, घबराहट, बेचैनी के साथ साथ जो ना कई बार ज्यादा मात्रा में नींद देखने को मिल सकती है। यदि ऐसी परेशानी आपके बच्चे को देखने को मिलती है तो आप जो ना इस सिरप को लेना बंद कर सकते हैं और अपने डॉक्टर को दिखा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।